Good morning. So today we are going to revise MCQs of statistics. Okay, I'm starting with the first chapter. So listen carefully and please do reply. Okay, you can reply in the chat box, and I have unmuted you all as well. So anyway, you find it convenient, right? So first question is, which of the following statements is not an example of statistics? A. Birth rate in India is 18 per thousand as compared to 8 per thousand in the US. Is it statistics? Comparison ho raha hai? Figures aggregate of facts hai? Comparison bhi ho raha hai? Ye statistics hai. So this is not the right option. Moving ahead, B. Ramesh has rupees 100 note in his pocket. Is it an aggregate of facts? No, it's a single fact. Can single fact be called as statistics? No. Okay, so this is not the correct statement. This is not the example of statistics. Phir bhi aage chalte hain. Okay. Agar ye D option hota, to bhi to baaki options padte na. So over the last 10 years, India has won 60 test matches in cricket and lost 50. It is statistics, aggregate of facts, comparison. Average pocket allowance of the students of class 11 is rupees 500 per month. Ye statistics hai? Nahi hai? Kyun nahi hai? Single fact hai. Aap kyun keh rahe ho usko statistics? Average. एवरेज बताइए, एवरेज कैसे फाइंड आउट की होगी? कंपैरिजन थोड़ी ना बेटे, एवरेज कैसे फाइंड आउट की होगी? एग्रीगेट किया होगा, सब स्टूडेंट से पूछी पॉकेट मनी, उसका नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड किया, एवरेज आई, तो इट इज एन एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स, इज राइट? ठीक है, सो इट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ स्टैटिस्टिक्स. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट regarding statistics? 1. Aggregate of facts. 2. Numerically expressed. 3. Affected by multiplicity of causes. D. All of the above. Okay. Next. In singular sense, statistics means A. Statistical science. B. Statistical law. C. Both A and B. D. None of these. In singular sense, statistics means statistical science, statistical law, both A and B, none of these. Both A and B. It is a science. Kaise define karte hain singular sense mein? Science which deals with collection, classification, analysis, interpretation of numerical data. Theek hai? Or laws bhi. Then, the aggregate of data is called A, statistics. B, editing of data. C, analysis of data. D, collection of data. Aggregate of data is called statistics. ठीक है, data को जब हम aggregate करते हैं उसको क्या नाम देते हैं? Statistics. Next, which of the following indicates a stage of statistical study? इनमें से कौन सी स्टेज है स्टैटिस्टिकल स्टडी की? ए कलेक्शन, बी प्रेजेंटेशन, सी एनालिसिस, डी ऑल ऑफ द अबव. एनालिसिस कलेक्शन स्टैटिस्टिक्स की स्टेज नहीं है, है? फिर ऑल ऑफ द अबव बेटे, स्टेजेस याद है? पहली स्टेज कलेक्शन है, दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है, तीसरी प्रेजेंटेशन है, चौथी एनालिसिस है, पांचवी इंटरप्रिटेशन है. तो ऑल ऑफ दीज. फिर ऑल्सो बेटे, बी एक्टिव. ओके, नेक्स्ट. इन प्लूरल सेंस, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए करेक्टरिस्टिक ऑफ स्टैटिस्टिक्स? ए एग्रीगेट ऑफ डेटा. ये नहीं है, ये है. बी अफेक्टेड बाय मल्टीप्लिसिटी ऑफ कॉजेस.
ये भी है सी ओनली एक्सप्रेस्ड इन वर्ड्स न्यूमेरिकल डेटा एंड डी इज कलेक्टेड इन अ सिस्टमेटिक मैनर सो राइट ऑप्शन इज सी ओके विद रिगार्ड्स टू डिस्ट्रस्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट You should know the meaning of distrust of statistics here. Distrust means lack of confidence in statistics. Jis cheez par aapka vishwas nahi hai, usko kehte hain distrust. Lack of confidence in the subject of statistics. So, distrust se regarding kaun si statement correct nahi hai? A. Statistics is a rainbow of lies. B. Statistics are tissues of falsehood. C. Statistics express facts in numbers. D. There are three kind of lies. Lies, damned lies and statistics. तो बेटे कई बार ऐसा होता है ना हमें कोई क्वेश्चन के बारे में कोई क्वेश्चन आ गया हमें उसकी ज्यादा नॉलेज नहीं है तो आप अपनी कॉमन सेंस यूज करो क्या क्वेश्चन क्या है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट डिस्ट्रस्ट के रिगार्डिंग नहीं है या करेक्ट नहीं है डिस्ट्रस्ट से रिलेटेड डिस्ट्रस्ट का मतलब स्टैटिस्टिक्स के ऊपर आपका विश्वास नहीं है तो यानी देयर शुड बी ऑल दी स्टेटमेंट्स इन नेगेटिव फॉर्म जो स्टैटिस्टिक्स को झुठला रही है इनमें से तीन स्टेटमेंट्स ऐसी हैं जो स्टैटिस्टिक्स को झुठलाती हैं और एक स्टेटमेंट मैंने बोली स्टैटिस्टिक्स एक्सप्रेस द फैक्ट्स इन नंबर्स ये तो फैक्ट है इसमें कोई गलत तो नहीं है स्टैटिस्टिक्स कर रहा कि फैक्ट्स को नंबर्स में एक्सप्रेस कर रहा है तो ये राइट ऑप्शन है मतलब दिस इज नॉट रिगार्डिंग डिस्ट्रस्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी प्रोडक्शन कंजम्पशन डिस्ट्रीब्यूशन ऑल आर इकोनॉमिक एक्टिविटीज ठीक है प्रोडक्शन कंजम्पशन डिस्ट्रीब्यूशन जिसको एक्सचेंज भी कह देते हैं ये सब इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं ओके विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट ए रिसोर्सेज हैव अल्टरनेटिव यूजेस करेक्ट बी ऑल नंबर्स आर स्टैटिस्टिक्स फॉल्स ऑल नंबर्स आर नॉट स्टैटिस्टिक्स शुड वही नंबर स्टैटिस्टिक्स कहलवाते हैं जो एग्रीगेट है जिनका कंपैरिजन हो रहा है जो कि मल्टीपल कॉजेस से अफेक्ट हो रहे हैं जो सिस्टमेटिकली कलेक्ट किए हुए हैं किसी कॉमन पर्पस के लिए ठीक है सो ऑल नंबर्स आर नॉट बट स्टैटिस्टिक्स आर एक्सप्रेस्ड इन नंबर्स सी ऑप्शन भी देख लेते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स स्टडीज लार्ज एग्रीगेट्स करेक्ट है मैक्रो ए बताया था ना एम ए सी आर ओ ए स्टैंड्स फॉर एग्रीगेट्स माइक्रो आई स्टैंड्स फॉर इंडिविजुअल नेक्स्ट स्टैटिस्टिक्स स्टडीज ओनली द एग्रीगेट ऑफ क्वांटिटेटिव फैक्ट्स एग्रीगेट ऑफ क्वांटिटेटिव फैक्ट्स को स्टडी कर तो एक गलत पता चल गई ठीक है नेक्स्ट करें सेकेंड प्राइमरी एंड सेकेंडरी डेटा उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं डेटा कलेक्टेड फॉर द फर्स्ट टाइम फ्रॉम द सोर्स ऑफ ओरिजिन इज कॉल्ड ए प्राइमरी डेटा बी सेकेंडरी डेटा सी इंटरनल डेटा डी नन ऑफ दीज प्राइमरी डेटा व्हाट काइंड ऑफ डेटा आर कंटेन्ड इन द सेंसस ऑफ पॉपुलेशन एंड नेशनल इनकम एस्टिमेट्स ऑफ द गवर्नमेंट National Income Statistics for the Government. A. Primary, B. Secondary, C. Internal, D. None of these. आपको एक डेटा चाहिए था आपने सेंसस ऑफ इंडिया से ले लिया सेकेंडरी Which of the following is a method of secondary data collection? A. Direct personal investigation. B. Direct oral investigation. C. Collection of information through questionnaire. D, none of these. None of these because statistics, secondary data are available in published or unpublished form. ये सारे फिर किसके methods हैं?
primary data. Okay, nice. Bete, please be responsive. Arzu, Amish, Ananya, Aryan, are you there? Raise your hands if you are listening. Arzu, Ananya, Avineet, Krish, Kinjal, bete response kyun nahi de rahe bacche? Chaliye, next. Now I want response from your side. Which of the following is a merit of good questionnaire? A, difficulty. B, less number of questions. C, not in a proper order. D, invalid questions. इनमें से कौन सा मेरिट है? ओके, वन आंसर आई हैव गॉट फ्रॉम समृद्धि. व्हाट अबाउट अदर्स? लेस नंबर ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है, राइट. विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड्स इज यूज्ड व्हेन एन इन्वेस्टिगेटर कलेक्ट्स द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन विद द इन्फॉर्मेंट? अगर इन्वेस्टिगेटर को रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन इन्फॉर्मेंट से लेनी है तो वो कौन सा मेथड यूज करेगा? ए, डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन. बी, इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन. सी, मेलिंग मेथड. डी, एन्यूमरेटर्स मेथड. यस क्रिश, राइट. हू एल्स विल आंसर? So the right answer is A, direct personal investigation. Okay? Next, in order to know the likings and dislikings of the listeners of the programs broadcast by Himachal Akashvani, the latter is keen to collect data. Himachal Akashvani ko apne जो लिसनर्स हैं उनकी लाइकिंग्स और डिसलाइकिंग्स के बारे में जानना है, उसका डेटा कलेक्ट करना है. विच मेथड ऑफ कलेक्टिंग डेटा विल बी सूटेबल फॉर इट? ए, डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन. बी, इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन. सी, मेलिंग मेथड. डी, एन्यूमरेटर मेथड. हिमाचल आकाशवाणी रेडियो ब्रॉडकास्ट प्रोग्राम है, आप एफएम देखते हो, सपोजिंग 91.9 मिर्ची. वो कहते हैं हमने ये देखना है, मुर्गा वाला प्रोग्राम आता है, हमने ये देखना है कितने लोगों को पसंद है कितने लोगों को ना पसंद है. इसके लिए वो कौन सा मेथड यूज करेंगे? एक है डायरेक्ट पर्सनल. इनडायरेक्ट ओरल मतलब तेरे फ्रेंड से तेरे बारे में पूछा जाए, यही हो गया ना. या आपके पेरेंट्स एक हाउस होल्ड में चले गए, मदर को बोला अपने बच्चों की लाइकिंग डिसलाइकिंग बताओ, रहेगा सूटेबल? नहीं सूटेबल. तीसरा, मेलिंग बाय पोस्ट आपको भेजा, ये. चौथा, एन्यूमरेटर, घर घर जाके सर्वे की. एन्यूमरेटर क्यों, यही रहेगा सूटेबल? बेटे जो जो उनके रेडियो देखते हैं व्यूअर्स जो हैं उनके घर एन्यूमरेटर्स भेजेंगे. सो राइट ऑप्शन इज डी, ठीक है, एन्यूमरेटर मेथड. ठीक है बच्चे, नेक्स्ट. शेड्यूल्स आर फिल्ड इन बाय ए, इन्वेस्टिगेटर. बी, एन्यूमरेटर. सी, इन्फॉर्मेंट. डी, नन ऑफ दीज. शेड्यूल ये मैंने परसों डिस्कस किया था, क्वेश्चनायर और शेड्यूल में कोई फर्क नहीं होता. क्या फर्क? थ्योरेटिकली दे आर सेम सेट ऑफ क्वेश्चन, सेट ऑफ अ फॉर्म कंटेनिंग सेट ऑफ क्वेश्चंस. जब हम उसको इन्फॉर्मेंट को दे देते हैं तू फिल इन करके भेजेगा तो उसको क्वेश्चनायर का नाम दे दिया जाता है. जब हम एन्यूमरेटर को अपॉइंट करते हैं और उसको कहते हैं अभी तू पूछ के इन्फॉर्मेंट से और तू फिल इन करेगा,
तो उसको क्या नाम दे देते हैं? शेड्यूल. तो शेड्यूल्स आर फिल्ड इन बाय एन्यूमरेटर्स. गॉट इट? नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए सोर्स ऑफ सेकेंडरी डेटा? ए गवर्नमेंट पब्लिकेशन, बी प्राइवेट पब्लिकेशन, सी रिपोर्ट पब्लिश्ड बाय एसबीआई, डी ऑल ऑफ दीज. ऑल ऑफ दीज, ठीक है. ओके, सेंसस एंड सैंपल मैंने अभी हाफ ही करवाया है ना, तो उससे रिलेटेड मैं क्वेश्चंस देख लेती हूँ. सेंसस मेथड इज सूटेबल फॉर दैट इन्वेस्टिगेशन इन विच ए साइज ऑफ पॉपुलेशन इज लार्ज. सेंसस क्या होता है? सेंसस ईच एंड एवरी यूनिट को स्टडी करते हैं. मुझे आपकी क्लास की पॉकेट मनी की एवरेज निकालनी है, तो मैंने हर स्टूडेंट से डाटा लिया, ये सेंसस है. मैंने 5-6 स्टूडेंट से ले लिया, वो सैंपल है. तो सेंसस मेथड इज मोर सूटेबल फॉर दैट इन्वेस्टिगेशन इन विच साइज ऑफ पॉपुलेशन इज लार्ज. बेटे समझ नहीं आ रही तेरे को? इधर कोई बताएगा, इज इट करेक्ट? पॉपुलेशन लार्ज है, करोड़ों रुपए, करोड़ों की पॉपुलेशन है. पॉपुलेशन का मतलब यहाँ पे जनता नहीं है, पॉपुलेशन का मतलब यहाँ पे स्फीयर ऑफ इंक्वायरी है. सीबीएसई ने कहा न्यू एजुकेशन पॉलिसी आपको पसंद है या नहीं पसंद, उसके लिए आपकी पॉपुलेशन क्या है? ऑल दी स्टूडेंट्स ऑफ सीबीएसई एफिलियेटेड स्कूल्स. तो कितने होंगे? करोड़ को होंगे, ज्यादा होंगे? यहाँ पे सेंसस ठीक है? फिर अभी आपने कहा ठीक है, आपने कहा सेंसस इज सूटेबल व्हेन द साइज ऑफ पॉपुलेशन इज लार्ज. मैंने एक डिटेल वाली बात की, मैंने एक क्वेश्चन पूछा, क्या सेंसस वहां पे सूटेबल है जहां पे पॉपुलेशन लार्ज है? तो और कोई फैक्टर नहीं माइंड में आना चाहिए, लार्ज पॉपुलेशन के लिए सूटेबल नहीं है. सेकेंड, हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी इज नॉट रिक्वायर्ड. सूटेबल है जब हमें हाई एक्यूरेसी नहीं चाहिए, तो फिर सेंसस की जरूरत क्या है? सैंपल ले लो. सी देर आर वाइडली डाइवर्स आइटम्स. पॉपुलेशन में अलग अलग तरह के लोग हैं, डाइवर्सिटी है, फिर सेंसस ही लोगे, फिर सैंपल एक्यूरेट रिजल्ट नहीं देगा. इंटेंसिव एग्जामिनेशन ऑफ डाइवर्स आइटम्स इज नॉट रिक्वायर्ड. यहां पर भी नहीं सूटेबल. तो कहां पे सूटेबल है? डाइवर्सिटी है जहां पर, ठीक है. सी ऑप्शन. विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड्स इज यूज्ड फॉर द एस्टिमेशन ऑफ पॉपुलेशन इन द कंट्री? हर 10 सालों बाद एक सर्वे कंडक्ट होती है, जिसको हम सेंसस कहते हैं, जिसमें पॉपुलेशन से रिलेटेड डेटा ऑब्टेन किया जाता है. उसके लिए कौन सा मेथड सूटेबल है? सेंसस, सैंपल, बोथ, नन ऑफ दीज. सेंसस. इवन दो हेयर साइज ऑफ पॉपुलेशन इज लार्ज, बट बिकॉज वी नीड एक्यूरेट डेटा, वी नीड इंटेंसिव एग्जामिनेशन ऑफ डेटा, सो वी मेक यूज ऑफ सेंसस मेथड. राइट समृद्धि. रिलायबल चाहिए, नहीं हुआ. Which of the following factors are considered when comparison between sampling and census method is made? आपको चूज करना है कि आप सेंसस यूज करोगे सैंपल, तो कौन से फैक्टर्स आप माइंड में रखोगे? ए एरिया ऑफ सर्वे रखोगे, लार्ज एरिया है तो सैंपल, स्मॉल है तो सेंस. एक्यूरेसी ऑफ डेटा क्या? सेंसस. अगर ज्यादा एक्यूरेट चाहिए तो लेस एक्यूरेसी. तो कॉस्ट ऑफ कलेक्शन. अरे जब डेटा कलेक्ट करने जाओगे तो कॉस्ट ज्यादा आएगी कि कम आएगी? तो ये भी फैक्टर माइंड में रखोगे ना, अगर आपके पास पैसे कम है तो यू विल मेक यूज ऑफ, अदरवाइज सेंसस. तो ऑल ऑफ दीज.
उसके बाद बेटे ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा है, उसके क्वेश्चंस कर लेते हैं क्लासिफिकेशन के. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ क्लासिफिकेशन? ए सिंप्लीफिकेशन, बी ब्रीफनेस, सी कंपेरेबिलिटी, डी ऑल ऑफ दीज. जब हम डेटा को क्लासिफाई करते हैं, मतलब रॉ डेटा को अलग अलग क्लासेस में डाल देते हैं, ठीक है, इससे इसका क्या ऑब्जेक्टिव होता है? सिंप्लीफिकेशन, यस, ब्रीफनेस, कंपेरेबिलिटी, ऑल ऑफ दीज. मैंने आपकी एक लिस्ट बनाई हुई थी मार्क्स की, मैंने मैम को दिया, मैम ये 54 स्टूडेंट्स की लिस्ट है. या मैंने ऐसे बोल दिया, इन स्टूडेंट्स के मार्क्स 90-80 के बीच में है, इतनों के मार्क्स 70-80 के बीच में है, इतनों के 60-70, इतनों के 50-60 के बीच में है, और इनके बिलो 50 है. ये मैंने लिख दिया ऐसे. दिस इज व्हाट क्लासिफिकेशन. इससे डेटा ब्रीफ हो गया, कंपैरिजन हो जाएगा, सिंप्लीफाइड हो गया, ठीक है. ऑल ऑफ दीज क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा ऑन द बेसिस ऑफ टाइम पीरियड इज कॉल्ड ए ज्योग्राफिकल क्लासिफिकेशन, बी क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, सी क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन, डी क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन. क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा ऑन द बेसिस ऑफ टाइम क्या होगा? क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन. जब हम डेटा को ऑन द बेसिस ऑफ टाइम क्लासिफाई करते हैं, उसको क्या कहते हैं? क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, राइट. कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए फैक्ट दैट कैन बी मेजर्ड इन द फॉर्म ऑफ नंबर्स. फैक्ट के उस कैरेक्टरिस्टिक को जो कि नंबर्स में मेजर हो सकता है, उसको क्या कहते हैं? ए फ्रीक्वेंसी, बी वेरिएबल, सी एट्रीब्यूट, डी नन ऑफ दीज. विच कैन बी मेजर्ड इन नंबर्स? फ्रीक्वेंसी, वेरिएबल. बेटे कोई भी चीज जिसको हम नंबर्स में मेजर कर सकते हैं स्टैटिस्टिक्स में, उसको क्या कहते हैं? वेरिएबल, ठीक है. अ सीरीज इन विच एवरी क्लास इंटरवल एक्सक्लूड्स आइटम्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू इट्स अपर लिमिट. ऐसी सीरीज जिसमें हर क्लास इंटरवल में जो उसकी अपर लिमिट है, ये दो तरह की सीरीज मैं लिख रही हूं यहां पे. आप बताओ कौन सी के बारे में बात कर रहे हैं. A series in which every class interval excludes item corresponding to its upper limit. मतलब 10 इसमें आएगा, 10 नेक्स्ट में आएगा, मतलब इसमें से एक्सक्लूड होगा. तो इसका मतलब इस सीरीज की बात कर रहे हैं, इसको क्या कहते हैं? एक्सक्लूसिव या इंक्लूसिव? इट इज एक्सक्लूसिव सीरीज. बेटे आपने तो कुछ तैयारी नहीं मुझे लगता की हुई, जो आपकी कंडीशन लग रही है. पेपर ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन है, यहाँ बैठ के देने, और ये वाले पेपर आगे टर्म टू में काउंट होने. एन ओपन एंड सीरीज इज दैट सीरीज इन विच ए लोअर लिमिट ऑफ द फर्स्ट क्लास इज मिसिंग, बी अपर लिमिट ऑफ लास्ट क्लास इज मिसिंग, बोथ ए एंड बी, डी नन ऑफ दीज. ओपन एंड सीरीज किसको बोलते हैं? जिसकी लोअर लिमिट मिसिंग है या अपर लिमिट मिसिंग है या दोनों मिसिंग है, ठीक है. सी फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग मिड वैल्यू. क्या है फॉर्मूला? इसने अलग अलग दिए, मैं राइट फॉर्मूला लिख रही हूं. L1 प्लस L2 डिवाइडेड बाय 2. ये लोअर लिमिट, ये अपर लिमिट, ये पहली लिमिट, ये दूसरी लिमिट, L1 L2 से उसने किया है. हम जनरली इससे करते हैं ना, हम ये कहते हैं ना, लेकिन ये बोल ये लिख दिया तो इसको ही भी कंसिडर कर लेना. इन अ सीरीज
The number of times an item occurs is known as number, class frequency, frequency, cumulative frequency. Frequency, right. The difference between upper limit and lower limit of a class is known as range, magnitude, frequency, class limits. Difference bete. Class limit to ye ho gayi na. These are the class limits. Difference between these two class limits. Magnitude of class interval. ठीक है, राइट आंसर इज मैग्नीट्यूड ऑफ क्लास. मैग्नीट्यूड मतलब साइज ऑफ क्लास इंटरवल. किसी का साइज 5 होता है, किसी का 10, किसी का 20. कैसे पता चलता है? डिफरेंस लेते हो दोनों क्लास लिमिट्स के. मीन का क्वेश्चन देख लेते हैं फिर. Which of the following is a type of mathematical average? A. Median, B. Partition value, C. Mode, D. None of these. Mathematical average कौन सी है? Median, mode, partition, none of these. Mathematical average. हाँ? Mean given है यहाँ पे? मीन नहीं गिवन ना, तो क्या हुआ? नन ऑफ दीज. क्योंकि मीडियन, मोड और पार्टिशनल वैल्यूज जैसे कि क्वार्टाइल्स, ये सब क्या है? पोजिशनल वैल्यूज हैं. फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग अर्थमेटिक मीन इज एक्स बार इक्वल टू समेशन एक्स, एक्स बार इक्वल टू समेशन एक्स ओवर एन, एक्स बार इक्वल्स समेशन एक्स माइनस एन, एक्स बार इक्वल्स एन ओवर समेशन एक्स, बी समेशन एक्स ओवर एन. ओके, अर्थमेटिक मीन ऑफ अ सीरीज इज 15. 5 इज एडेड टू ऑल द आइटम्स ऑफ द सीरीज. न्यू अर्थमेटिक मीन विल बी ए 5, बी 20, सी 18, डी 10. आपकी क्लास का मीन मार्क्स निकाले, 15 आया, फिर मैंने हर एक को 5 मार्क्स ग्रेस दे दिए. सीबीएसई करता है ना ऐसे ग्रेस. तो अब आपके एवरेज मार्क्स कितने हो गए? 15 प्लस 5 बेटे 20. जो न्यू वैल्यू ऐड की वही मीन में ऐड हो जाएगी. अगर ले लिए मैंने 5 मार्क्स तो माइनस हो जाएंगे. विच ऑफ द फॉलोइंग is not a measure of central tendency? Mean, median, standard deviation, mode. Which of the following is not a measure of central tendency? Mean, median, mode, standard deviation. Median central tendency नहीं है बेटे, standard deviation नहीं. Mean, median, mode तो आपने किए हैं तीनों measures. ठीक है, so that's all for today as time is up.